दुनिया की सबसे बड़ी दीवार चीन की है, पर दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी दीवार राजस्थान के कुंभलगढ़ किले की दीवार है। यह किला 36 किलोमीटर लंबा है। एक ऐसा गांव भी है जहां पर कभी बारिश नहीं होती है, क्योंकि यह गांव बादलों से भी ऊपर है। जब बारिश होती है तो इनके ऊपर नहीं बल्कि नीचे बारिश होगी। यह गांव यमन की राजधानी सना के पश्चिम में मनक में स्थित है। यह गांव बिल्कुल हेवन जैसा लगता है। अमेज़न के जंगलों में एक शनाया तिम्पिश्का नाम की नदी है, जिसका तापमान हर वक्त करीब 90 सी रहता है। इस नदी में 70 किलोमीटर तक कोई ज्वालामुखी, फिर भी इसका पानी इतना गर्म होता है। क्या आप कभी अमेज़न में जाना चाहते हैं? ऐसा ही वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें।